क्या आपको पता है शनि ग्रह सौरमंडल में आठवां और सबसे बड़े ग्रह बृहस्पति के बाद दूसरे नंबर आता है। इसका आकार गोल होता है। इस ग्रह का वायुमंडल काफी ठंडा होता है, जो कि लगभग 129 से -165 सेल्सियस होता है। शनि ग्रह पे हीलियम, हाइड्रोजन जैसे कुछ द्रव्यमान पाए जाते हैं। यह अपने पड़ोसी ग्रहों के मुकाबले काफी धीमी चाल से घूमता है, जिससे इसका एक वर्ष लगभग 3905 वर्ष का होता है। इस ग्रह की पहचान इसके विशाल रिंग्स से की जाती है। ये रिंग्स शनि ग्रह के चारों ओर घूमते हैं और एक आश्चर्यजनक दृश्य प्रदान करते हैं। शनि ग्रह हमारी पृथ्वी से 9 जैकोरिया फीसदी